क्या होगा जब एक नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड को रेल की पटरी पे रखा जाए और उसके ऊपर से ट्रेन गुजर जाए तो क्या ट्रेन पलट जाएगी या कुछ और होगा? आपको पता है, अगर आप इस फ्लूइड पर जोर से मुक्का मारोगे तो ये तुरंत एक पत्थर की तरह सॉलिड बन जाता है। लेकिन अगर आप कम फोर्स डालोगे तो ये पानी की तरह लिक्विड बन जाता है। मतलब जितना ज्यादा फोर्स उतना सख्त यानी सॉलिड, और जितना कम फोर्स उतना नरम यानी लिक्विड। अब देखो, जब ट्रेन इसके ऊपर से गुजरती है तो इस फ्लूइड का चकनाचूर हो जाता है।